तो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक इन माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस, मैं जो 2-3 दिन से वीडियो नहीं बनाया है क्योंकि सबको बोल रहा था कि साउंड क्वालिटी ठीक है, साउंड क्वालिटी ठीक करो। तो गाइस, अभी जो है मैं एक माइक ऑर्डर किया हूँ, जो कि आने के बाद आप लोग को पता चलेगा। तो चलो, जब तक माइक आ जाता है तो तब तक हम लोग जाएंगे टोटो चलाने। और माइक का दाम बहुत ज़्यादा है, तो उसका दाम है 700 रुपया। और अभी मेरे पास देख सकते हो 550 रुपया ही है। और अभी जो जाके टोटो चलाऊँगा और देखूँगा 150 रुपया कमाना होगा। और 150 रुपया कमाने के बाद आप लोग से मिलता हूँ। और जब तक माइक आ जाता है, देखते कब तक माइक आता है, 2 बजे तक का टाइम है। और अभी जाता हूँ टोटो चलाने, 150 रुपया कमा लेता हूँ, क्योंकि और भी 150 रुपया लगेगा। तो चलो, मिलते थोड़ी देर बाद आप लोग से। तो गाइस, अभी ना हम लोग का जो है माइक जो ऑर्डर किए थे वो जो आ चुका है। और जामनगर में तो देखते अभी जाने में कितना टाइम लगता है। डिलीवरी बॉय का फ़ोन आया था और जो है ना आने का टाइम 2 ही बजे था, लेकिन ना अभी बहुत ज़्यादा टाइम हो गया, 3 बज गया है। इसलिए मैं इधर उधर घूम रहा था और अभी फ़ोन आया जाकर के। तो चलो जाता हूँ और देखता हूँ, आप लोग को भी दिखाता हूँ कैसा है वो माइक। तो गाइस, अभी हम लोग का जो है माइक इधर में देख सकते हो आ चुका है फ्लिपकार्ट से, जो कि मैंने परचेस कर लिया है। और इसका भी अनबॉक्सिंग भी करूँगा घर जाके, यहाँ नहीं, रास्ता में नहीं। तो चलो घर जाके मिलता हूँ। तो वैसे अभी टोटो चला के एकदम घर में आ चुका हूँ। और अभी जो है टाइम हो रहा है, देख सकते हो टाइम कितना बज रहा है। ये देख सकते हो टाइम कितना बज रहा है, 8:22। ये देखो, आप सीधा दिख रहा होगा 8:22। और देख सकते हो कितना ज़्यादा रात हो गया है। और अभी जो है मैं इस डब्बे का करने वाला हूँ अनबॉक्सिंग, और देखने वाला हूँ कि मतलब ये माइक जो है मतलब साउंड क्वालिटी से कैसा है। जो कि मैं यूट्यूब में बहुत ज़्यादा वीडियो भी देखा कि बोया का माइक ले लो, उसमें मतलब साउंड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो देखता हूँ, अनबॉक्सिंग करता हूँ और आप लोग को बताता हूँ ये माइक बोया का कौन सा माइक है और इसका साउंड क्वालिटी कैसा हो रहा है। और अभी जो है मेरा साउंड क्वालिटी अभी देख सकते हो कैसा हो रहा है साउंड क्वालिटी। और ये माइक लगाने के बाद आप लोग को मैं दिखाऊंगा कि साउंड क्वालिटी कैसा हो रहा है। चलो पहले इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो गैस, अभी जो चलो इसको हम लोग खोलते और देखते कि माइक जो है कैसा है, इसे साउंड क्वालिटी भी चेक करने वाला है। तो गैस, ये देख सकते हो इसका अंदर में जो पहले तो हम लोग का एक डब्बा कोई काम करने से फेंक देते हैं। और इधर में देख सकते हो माइक। तो गैस, माइक मतलब ये डब्बा खोलने के बाद इसका अंदर क्या पैकेट आ रहा है। तो गैस, ये पैकेट आ रहा है, ये जो माइक कैसे चलाता नहीं चलाता है। इसमें क्या है भाई, ये क्या लिखा है चाइनीज़ में, हमको तो कुछ मालूम नहीं चल रहा है। और इसमें भी कुछ लिखा हुआ है, इंग्लिश से चाइनीज़ से लिखा हुआ है, लेकिन मुझे कुछ मालूम नहीं चल रहा है। चलो, ये भी कोई काम करने से फेंक देते हैं, बाद में इसका मैं तस्वीर हम लोग देख लेंगे मतलब क्या है नहीं है। और उसका बाद गाइस देख सकते हो कि ये क्या है। ओ भाई, ये क्या है भाई, देखते आप क्या होता है। ओ भाई, ये देख सकते हो मतलब जो माइक जो है अभी निकल चुका है इसका अंदर से। और ये पैकेट में क्या है यार, ये क्या है हमको तो कुछ मालूम नहीं। इसको खोलना पड़ेगा पहले और अंदर देखते हो अंदर में कुछ है कि नहीं। अंदर में देख सकते हो क्या है अंदर में। चलो, इसको भी खोलने वाले हैं और देखते हैं इसका अंदर कुछ है कि नहीं। तो यार इसका अंदर कुछ लोग नहीं रहा। चलो, इसको हम लोग इसको भी साइड में रख देते पैकेट को, जो पैकेट भी बहुत अच्छा काम का है। और उसका बाद जो है अभी जो इसको खोलने वाले हैं, कहाँ से खोलें कुछ मालूम नहीं चल रहा यार। हाँ, तो वैसे यहाँ से खोलने का एक मिला है सामान। तो चलो इसको खोल के निकालते और पहले यही देखते कि क्या है। अच्छा, ये तो जेक है गैस, बड़ा वाला जेक है। मैं इसको, मेरे लिए कोई काम का नहीं है, बाद में शायद काम में आए। तो इसको चलो साइड में रखते हैं। और इसका अंदर छोटा एक सामान है, उसको देखते हैं क्या है ये सामान। ओ गाइस, ये देख सकते हो, ये है यहाँ में मतलब इसे लगाने वाला। ओ, अभी समझ में आया। और ये देख सकते एक छोटा सा मतलब ये साउंड को क्लियर करने वाला जो ये होता है, इसका नाम मुझे मालूम नहीं है, लेकिन देख लो आप लोग। अच्छा, कोई बात नहीं। अब आ जाते हैं हम लोग इधर में, जो कि हम लोग का देख सकते हो माइक। ये देख सकते हो माइक, जो कि ये देख सकते हो यहाँ लिखा हुआ है
बोया का। और ये माइक जो है मैं मंगाया था बोया बाई M1। हाँ, बोया बाई M1 का माइक मैं मंगाया था। और इसका रेट भी शायद लिखा होगा किधर हो। अच्छा, रेट तो 700 रुपये लिया था। मैं तो बोला ही आप लोगों को 700 रुपये रेट लिया था। और देख सकते हो माइक ऐसा साउंड क्वालिटी जो अभी मैं सुनाने वाला हूँ। और देख सकते हो इसका तार जो है बहुत बड़ा तार दिया हुआ है और भारी बहुत ज़्यादा है, भारी बहुत ज़्यादा है। कभी कल मैं वजन करके दिखा दूँगा कितना भारी है। और मैं सोच रहा था कि हल्का होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा भारी है। और माइक जो है यहाँ लगेगा, देख सकते हो यहाँ पर लगेगा। फेविक्विक दे के इसको चिपका देना पड़ेगा। ये तो अभी ढुक नहीं रहा है इसका अंदर, देखते ट्राई करके। चलो इसका अंदर तो चला गया। और जो है अभी इसको जो हम लोग अभी खोल देते हैं। और इसका जो हम लोग करने वाले अभी टेस्टिंग और देखते इसका साउंड क्वालिटी कैसा हो रहा है। और अभी आप लोग साउंड क्वालिटी देख लो कैसा हो रहा है। और इसको लगाने के बाद जो साउंड क्वालिटी कैसा हो रहा है वो भी हम लोग अभी देखेंगे। तो चलो फटाफट से जो इसको लगा देते हैं। और इसका वेट ना बहुत ज़्यादा लग रहा है हमको। और ये कैसा लगाता है यार, हमको तो मालूम ही नहीं चला ये कैसा लगाता है। अरे कैसा लगाता है यार इसको। चलो इसको कोई बात नहीं, मैं बाद में सीख लूँगा। पहले आप लोग को तो थोड़ा बहुत दिखा दें। तो गैस इतना देर में जो बिना माइक का किया और कुछ दिन से मतलब किना था इससे कर रहा था, इधर अभी कोई काम करने का। चलो इससे आप लोग अभी जो मैं इससे मतलब साउंड टेस्ट करके दिखाता हूँ। मैं जो अभी माइक जो यूज़ कर रहा हूँ वो है बोया M1। ये देख सकते हो बोया बाई M1 का माइक। यही माइक से जो मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ। इसका साउंड क्वालिटी कैसा हो रहा है आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और मतलब मुझको कुछ मालूम नहीं चलेगा कि साउंड क्वालिटी कैसा हो रहा है नहीं हो रहा है। आप लोग मतलब ये वीडियो देखोगे तो आप लोग को मालूम चलेगा। और मैं भी एक वीडियो बनाने के बाद ही मैं देखूंगा, तभी मुझको मालूम चलेगा इसका साउंड क्वालिटी कैसा हो रहा है। अभी मुझको कुछ मालूम नहीं चल रहा है। और आप लोग को मतलब इसका साउंड क्वालिटी कैसा लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और मैं जो बिना माइक का जो ब्लॉग कर रहा था तो उसका साउंड क्वालिटी कैसा लग रहा था उसको भी जरूर बता देना। तो इस माइक को ना कल हम लोग पब्लिक प्लेस में भी ले जाके वीडियो बनाएंगे और देखेंगे कि मतलब इसका साउंड क्वालिटी कैसा अच्छा था। और अभी मैं जो है देख सकते कितना मतलब हो जाए पकड़ा हुआ हूँ। और अभी जो हम लोग पंखा चला रहे हैं और पंखा चला के बोलते हैं कि कैसा मतलब जो साउंड क्वालिटी जो इसका आता है। तो चलो इसको पहले पंखा चलाते हैं और पंखा का स्पीड होने देते हैं। और आप लोग अभी जो है गैस पंखा जो है पूरा मतलब फुल स्पीड चल रहा है। और इसका आवाज़ जो आप लोग मतलब कैसा आ रहा है नहीं आ रहा आप लोग बताओ। इसका आवाज़ एक देखो तो पंखा चल रहा है। और बिना माइक पर भी आप लोग को दिखा देता हूँ पंखा का आवाज़ कितना दे रहा है। तो बस ये देख सकते हो बिना मतलब माइक मेरा हाथ में अभी देख सकते हो और पंखा का आवाज़ कितना ज़्यादा आ रहा है। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ले बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग। और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना।